स्वामी जी, अब बारी आती है संजीवनी सेगमेंट की। तो संजीवनी हमारा खास सेगमेंट जो हमने आपके लिए इसे रचा है, जिसमें आपके अपने शहर के, अपने इलाके के नुस्खे को, कोई रामबाण उपाय को हम दर्शकों के सामने, देश के सामने, दुनिया के सामने रखते हैं। आज का ये वीडियो हम तक पहुंचाया है राजकोट, गुजरात से पायल ने। एलर्जी, खांसी और जुकाम के लिए रामबाण इलाज। 100 ग्राम बादाम, 50 ग्राम खांड और 25 ग्राम काली मिर्च को मिला के एक जो पाउडर बनता है, उसको रात को सोने से पहले 1 चम्मच पाउडर दूध में मिला के लेने से एलर्जी, खांसी और जुकाम में राहत मिलती है। स्वामी जी, आज पौधों से मामला थोड़ा हटा है। हाँ, आपने नुस्खे बताए थे ना, ये सच में मेरा भी करीब 50 साल का ये नुस्खा है। 100 ग्राम बादाम, 50 ग्राम इसमें खांड डाल दी और ये 20 ग्राम इसमें काली मिर्च डाल दी। अब इसको मिला दिया, ये तोल करके हमने रखा हुआ था, और ऐसे जब मिला करके इसको खाते हैं ना, सच में इसका टेस्ट भी गजब है। और इसको ऐसे ही खा लो या फिर ऊपर से गरम गरम दूध और पी लो, तो सच में कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम, पुराना नज़ला सब एकदम गायब हो जाता है। ये अप्रतिम है। स्वामी जी से तो कभी भी ले सकते। अभी वैसे भी सर्दी बहुत चल रही है, अचानक किसी को सर्दी लग जाती है, कहीं बाहर पार्टी में गए, सब ब्याह शादी में गए, आजकल माँ बहन बेटियाँ वो फैंसी ड्रेस पहनने के चक्कर में फिर रात को पता लगा सब चक्का जाम हो गया। तो ये लग रहा है आप अभी कोई शादी अटेंड करके आए हैं स्वामी जी। ताज़ी इंफॉर्मेशन लेके। चलिए, यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और योग करते रहिए, लेकिन मिलावट के खिलाफ जो लड़ाई है, स्वामी जी के साथ मिलकर उस लड़ाई को लड़ते रहिए, और ये लड़ाई हमें जीतनी है और इस मिलावट से हमें आजादी पानी है। भारत माता की जय हो। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी।